माई सेल्फ डॉक्टर शिवम। जैसा कि पिछले 2 महीनों से हमारा कैंप लग रहा है आपके डिस्ट्रिक्ट बहराइच में, वैसे इस बार भी जनवरी में मैं आ रहा हूँ 2, 3, 4 जनवरी को। तो जिसको भी गर्दन में दर्द है, कंधे में दर्द है, या कोहनी में दर्द है, या कमर से दर्द, पैरों में नीचे आ रहा हो, या घुटने में दर्द है, तो ऐसे लोग आके मुझसे मिल सकते हैं, अपना इलाज करवा सकते हैं। नीचे दिए गए एड्रेस पे आप आके मिलिए और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराने के लिए नीचे गए व्हाट्सएप बटन पे क्लिक करिए और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए, या मेरे मोबाइल नंबर पे कॉल करके आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है 8826129841। इस नंबर पे कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए और मिलते हैं 2, 3, 4 जनवरी को।